हाय गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे शरबत एक सीरियस सवाल जो एक कफ सिरप है। गाइस, जैसा कि अब कॉल टाइम आ चुका है, ठंड का मौसम आ चुका है, तो मैंने सोचा कि कफ सिरप के ऊपर वीडियो बनाई जाए। ये यूनानी कफ सिरप है, इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। गाइस, अगर इसके रिज़ल्ट की बात करें और इसकी यूज़ की बात करें तो ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है कोल्ड में, कफ में, और जो बलगम चेस्ट पे जम जाता है उसको एक्सक्रीट करने या निकालने में बहुत ही ज़्यादा मददगार है। गाइस, इस पे जैसा कि दिया हुआ है 100 रुपये में आप किसी भी नियर मेडिकल से इसको परचेज कर सकते हो। सदर लेबोरेटरीज प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की ही इसको ख़रीदें और किसी ब्रांड की ना ख़रीदें। गाइस, जैसा कि इसमें देख रहे हो आप, ये 22 हर्ब्स का कम्बिनेशन है, यानी 22 जड़ी बूटियों से मिलकर एक अच्छा फार्मूला तैयार किया गया है जो यूनान की दवा है। इसके यूज़ से कफ, कोल्ड, जुखाम, जितनी भी प्रॉब्लम है कफ से रिलेटेड सारी बहुत ही अच्छी तरह दूर हो जाती हैं और साफ़ हो जाती हैं। गाइस, इसको आप किसी भी नियर मेडिकल से परचेज कर सकते हो। इसके सेवन की बात करें तो 5 से 7 ml तक 1 से 1.5 चम्मच चाय का, आयु के अनुसार बालिग को 10 से 20 ml यानी 2 से 4 चम्मच 1 कप गर्म पानी में मिलाकर रोजाना प्रातः और साय यानी सुबह शाम और रात्रि में प्रयोग करें। गाइस, इसकी एक्सपायरी की बात करें तो 3 साल की इसकी एक्सपायरी होती है, जैसे कि MFD इसकी 5/2018 में, और एक्सपायरी है इसकी 4/20 यानी 4/2021 में। और गाइस, अगर कोई भी हेल्प के लिए इसमें नंबर दे रखा, आप कंज्यूमर केयर में कॉल कर सकते हैं। और अगर इसके ओवरडोज की बात करें तो गाइस, इसकी ओवरडोज से अल्सर क्रिएट हो सकते हैं हमारे इंटरनल पार्ट में, यानी माउथ से नीचे तक। ये इसलिए है कि गाइस, इसकी ज़्यादा डोज लेने से ये बहुत गर्म दवाई होती है और ये हमारे अंदर अल्सर क्रिएट कर देती है। और गाइस, इसके अलावा कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दूसरा, इसका इसमें हनी होता है यानी शहद, तो इसके यूज़ के टाइम में हम खट्टी चीज़ से अवॉइड रखेंगे यानी परहेज़ रखेंगे, तो हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल होगी ये। गाइस, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट फार्मूला है यूनानी का। जिन भाइयों को रेगुलर कफ़ या सर्दियों में हर बार कफ़ की शिकायत रहती है, बलगम की शिकायत रहती है, वे इसका रेगुलर यूज़ करें और कफ़ को बहुत अच्छी तरह साफ़ कर देगी और कफ़ से बहुत ही ज़्यादा रिलीफ दिलाएगी। इसमें 3 लैंग्वेज में इंडिकेट कर रखा, 3 भाषाओं में आप पढ़ सकते हैं, उर्दू, इंग्लिश और हिंदी दोनों में दे रखा है। और इधर को हम देखें तो गाइस, के हर्ब्स दे रखे हैं जिनसे ये मिलके बनी है। गाइस, इस मेडिसिन को आप अच्छी तरह हिलाना बहुत ही ज़रूरी है लेने से पहले, क्योंकि जो एक्टिव इंग्रेडिएंट होते हैं, जो मेडिकामेंट है असली, वो नीचे जम जाती है, तो हिलाने से इक्वल क्वांटिटी में बढ़ जाएगी यानी पूरे में फैल जाएगी। तो गाइस, आप इसको ले सकते हैं और ये बहुत ही अच्छी दवा है। गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो हमारे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।